मुरैना में अफवाह के बाद मचा रेल हादसा। दूसरी ट्रेन की चपेट में आने से कई यात्रियों की मौत। मृतकों में बच्चों के शामिल होने की खबर। ट्रेन में आग लगने की अफवाह से मची भगदड़। प्रशासन और रेलवे अधिकारी जांच में जुटे। घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया। राहत कार्य जारी। हादसा इतना भयावह था कि घटनास्थल पर मौजूद लोगों की चीखें निकल गईं। पल भर में खुशियों भरा सफर मातम में बदल गया। इस दर्दनाक घटना ने हर किसी को झकझोर कर रख दिया और मौके पर मौजूद लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। मुरैना में अफवाह के बाद मचा रेल हादसा। दूसरी ट्रेन की चपेट में आने से कई यात्रियों की मौत। मृतकों में बच्चों के शामिल होने की खबर। ट्रेन में आग लगने की अफवाह से मची भगदड़। प्रशासन और रेलवे अधिकारी जांच में जुटे। घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया। राहत कार्य जारी।